I shifted to this house, my neighbors told me. This house is haunted. मैं सो रहा था अपने कमरे में और दोबारा से कोई चीज आकर के मेरे सीने पर बैठ गई और मेरा सांस रुक गया। मैं गली में दाखिल हुआ तो मैंने अमला को देखा, लेकिन हैरानी की बात यह है कि अमला को तो मरे हुए दो साल हो गए यार। The late night horror show with Minhaj Ali Askari every Friday 12 to 2 a.m. on Must FM 103. दुनिया जो कई हजार सालों से मौजूद है, जो कई जंगलात पे मबनी है, कहीं पहाड़ हैं, इधर दरिया है, समंदर है, ऐसी ऐसी चीजें हैं, ऐसी ऐसी कहानियां हैं जो सुनता ही इंसान दंग रह जाए। कई खूबसूरत जंगलात हैं, लेकिन उनकी खूबसूरती के पीछे एक खौफनाक वाकयात है। कहीं ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, जहां ऐसे ऐसे मिरेकल्स हुए हैं कि इंसान हैरान हो जाए। इंसान की नेचर है इंक्विजिटिव होना, सवाल करना, और इसी जस्तजू में हम माउंट एवरेस्ट तक, उसकी पीक तक पहुंच गए। दुनिया की सबसे ऊंची तरीन जगह तक हम पहुंच गए, ये हासिल करने के लिए कि आखिर उधर ऐसा क्या है। कई खतरनाक जंगलात एक्सप्लोर कर लिए, कई सहरा एक्सप्लोर कर लिए, कई दरिया एक्सप्लोर कर लिए, लेकिन एक जगह है जो टिल डेट एक्सप्लोर नहीं की जा सकी। फिलीपींस और इंडोनेशिया के करीब एक इलाका है मेरियाना ट्रेंच, मेरियाना आइलैंड्स के नाम से वो मशहूर है, और कहा जाता है कि मेरियाना ट्रेंच इज द डीपेस्ट एरिया ऑफ द सी।
وہ اتنی ڈیپ ہے کہ اگر ماؤنٹ ایوریسٹ مارینا ٹرینچ کے اندر ڈالا جائے تو ماؤنٹ ایوریسٹ کی پیک جہاں ختم ہوگی وہاں سے بھی سمندر کا جو لیول ہے وہ 10-12 میٹرز دور رہے گا. اتنے سالوں میں کئی دفعہ سائنٹسٹ نے ایکسپیریمنٹ کرنے کی کوشش کی, جانے کی کوشش کی, ہر دفعہ ناکامی ہی ناکامی ہوئی. 2012 میں ایک بہت مشہور ڈائریکٹر پروڈیوسر ڈیوڈ کیمرون جو ہیں, جیمز کیمرون, وہ ایک سب مرین کے ذریعے مارینا ٹرینچ گئے ایکسپلوریشن کی چاہ میں. جب واپس آئے تو کچھ سیمپلز وہ کلیکٹ کر پائے جو انہوں نے سائنٹسٹ کو دیے. اس سے پتا چلا کہ وہاں پہ اس جگہ پہ ایک ایسا اموبیا پایا جاتا ہے, ایک ایسا جراثیم پایا جاتا ہے جو دنیا میں کہیں نہیں ہوتا. لیکن ایک اور جو واقعہ وہ سامنے پیش کیا انہوں نے, وہ وہاں موجود سائنٹسٹ پریشان ہو گئے. کہتے ہیں کہ جیسے ہی میں مارینا ٹرینچ کے بیچ و بیچ پہنچا تو میری سب مرین نے کچھ ایسی موومنٹ ڈیٹیکٹ کی کہ جس سے لگا کہ کوئی چیز میری سب مرین کی طرف آ رہی ہے. پہلے ان کو لگا کہ کوئی جانور ہوگا, کوئی مچھلی ہوگی, کوئی اسکوئڈ ہوگا. بعد میں کہتے ہیں کہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا, میرے ریڈار پہ وہ جو بھی چیز تھی وہ سامنے بتا رہی تھی کہ بالکل سب مرین کے سامنے ہے, اور میں دیکھ رہا ہوں کہ مجھے ہلکا سا شیڈو سا نظر آ رہا ہے, اور ایک بہت جائیگینٹک قسم کی فش, شارک نظر آ رہی ہے. لیکن کہتے ہیں کہ وہ پل بھر میں غائب ہو گئی. اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد ایسا محسوس ہوا جیسے پیچھے سب مرین کی بیک سائڈ پہ آ کے کوئی زور زور سے مار رہا ہو. لیکن جب ڈھونڈنے کی کوشش کی تو وہ نہ جانور کا سراغ ملا. جب یہ بات سائنٹسٹ کے سامنے رکھی گئی تو اس سے ایک سملر واقعہ جو کہ کئی سال پہلے جو لاسٹ اس چیز کے اوپر بات ہوئی تھی, آئی تھنک اف آئی ایم ناٹ رانگ 1960s میں یا 1940s میں ایک شارک کے بارے میں نیوز آئی تھی جس کو میگلڈون کہتے ہیں یا میگلڈن کہتے ہیں, میگلڈون جو بھی ہے, whatever. ایک ایسی شارک جو نارمل ٹائیگر شارک ہوتی ہے یا وائٹ شارک ہوتی ہے, جس سب سے بڑی شارک کہلائی جاتی ہے, جس کی جو وہ لینتھ ہوتی ہے آئی تھنک وہ 13-15 feet لمبی ہوتی ہے. کہتے ہیں اس کی 3 times بڑی وہ شارک تھی جو کہ کئی ہزار سال پہلے موجود تھی انہی دریاؤں میں, اور اس کو آفیشلی ایکسٹنکٹ قرار دے دیا گیا. لیکن جب اس سب مرین کو نکالا گیا اور اس میں اسکریچز اور دانتوں کے جو فارمیشن دیکھی گئی تو وہ فارمیشن اس شارک سے ملتی جلتی تھی جس کو کئی سو سال, ہزار سال پہلے ایکسٹنکٹ کہہ دیا گیا. میگلڈون,
जो लास्ट उसके जो जॉज मिले थे तो उससे उसकी लेंथ का अंदाजा लगाया गया था, विच वॉज 60 feet, 4 गुना शार्क से बड़ी। अब दुनिया एक ऐसे पॉइंट पे आके खड़ी हो गई कि जो लोग ये 100% मानते थे कि इस तरह की शार्क अब एग्जिस्ट नहीं करती, उनके सवालात और उनके दिमागों में भी डाउट्स आना शुरू हो गए। टिल डेट मरियाना ट्रेंच जो है वो अनएक्सप्लोर्ड है, 11,000 meters नीचे, जमीन से नीचे 11,000 meters। सोचे वहां पे सूरज की किरणें नहीं पहुंच पाती, वहां कोई लाइट नहीं है, लेकिन फिर भी वक्त के साथ साथ कई ऐसी ऐसी अजीब गरीब मखलूक देखी गई हैं उधर। एक जाइंट स्क्विड, एक फ्लैट फिश, इसी तरह की मिस्ट्रीज इस दुनिया में टिल डेट मौजूद हैं, और यही मिस्ट्रीज शायद हम लोगों को अपने खुदा पे यकीन और उनके ऊपर फेथ रखने पे मजबूर करता है, जहां हमें लगता है कि हमें सब पता चल गया, लेकिन नहीं, देयर इज अनदर सरप्राइज टू इट। मेक्सिको के एक समंदर में एक टाइम ऐसा आया कि वहां पे जहाजों की तादाद 2000 से ज्यादा हो गई कि एक पॉइंट पे जाके वो डूब जाया करते थे। बहुत अरसे तक तो ये पता ही नहीं चला कि ये होता क्या है, किस तरीके से होता है, क्यों होता है। टिल डेट ये मिस्ट्री सॉल्व नहीं हो सकी। टिल डेट जब भी वहां से, उस इलाके से, उस एरिया से लोगों का गुजर होता है तो कहा जाता है कि उनको फलाना शिप नजर आई जिसको डूबे हुए 30-40 साल हो गए हैं। लोगों के चिल्लाने की आवाज आती है बीच समंदर में, हेल्प की आवाज आती है, लेकिन अब देखते हैं तो कुछ नहीं होता। लेडीज एंड जेंटलमैन, फ्रेंड्स एंड फेलोज, वेलकम टू द लेट नाइट हॉरर शो। Show, ladies and gentlemen, from Must FM 103, this is Minhaj Ali Askari, mera aur aapka saath takriban 12 se 1:30 baje tak ka hai, aur ye mujhe abhi ja ke pata chala hai kyunki Ramzan timing thodi si change hoti hai, to 1:30 baje tak mera aur aapka saath rahega. Hamare show mein shamil hone ke 5-6 tareeke jo ki hum jaldi se bata dete hain aapko. Sabse pehle wo tamam log jo apne messages jo hamara program sun rahe hain वो अपने SMS हमें भेज सकते हैं, अपने मोबाइल की क्रिएट मैसेज या न्यू मैसेज में जाएं, उधर लिखें KHI, स्पेस दीजिए, अपना नाम लिखिए,
और अपना SMS भेज दें 6278 पे अपनी हाजिरी के साथ। इसके अलावा अगर आप लोग हमें कॉल करना चाहते हैं तो 0213, आप नंबर नोट कर लीजिए 0213452071। मैं दोबारा से नंबर रिपीट कर देता हूँ, 0213452071 वो नंबर है जहाँ पे आप लोग हमें कॉल करके अपने साथ हुए हुए वाकयात हमसे शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग हमें ईमेल करना चाहते हैं तो official.minhajaliaskari@gmail.com पे आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। इसके अलावा फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब, ये वो चार मीडियम्स हैं जहां पे हम अपना कोशिश करते हैं कि यहां पे हम जितना हो सके अपना फेसबुक ये शो लाइव वहां रखें। लेकिन अब से फ्रॉम टुडे कुछ रूल्स हैं जो कि हम फॉलो करेंगे और हम चाहेंगे कि आप भी फॉलो करें। इट्स अ रिक्वेस्ट, अगर आप करना चाहें तो अच्छी बात है, नहीं करेंगे तब भी हमें बुरा नहीं लगेगा। फर्स्ट रूल ये है कि फेसबुक लाइव आज हम कर रहे हैं लेकिन ये फेसबुक लाइव थ्रू आउट द शो नहीं होगा। ये अप्रोक्सीमेटली आधा घंटा या 40 मिनट्स तक हम फेसबुक लाइव करेंगे ताकि जो लोग हमसे शिकायत करते हैं कि हम उस वक्त करंट शो नहीं सुन पाते तो दैट्स फॉर देम। लेकिन ये 40 मिनट्स के लिए शो होगा, उसके बाद फेसबुक लाइव से कट डाउन हो जाएगा। फिर आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा, थोड़ा सा ट्रिकी है लेकिन एक दफ़ा आप एक्सरसाइज कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। हमारा यूट्यूब पेज है www.youtube.com/minhajaliaskari, वहाँ पे हमारी पुराने शोज की भी रिकॉर्डिंग्स मौजूद हैं। अभी जो हमने सीजन 3 का फर्स्ट एपिसोड किया उसकी भी मौजूद है, सेकंड भी है, वो हम फौरन ही अपलोड कर देंगे तो वहाँ पे आप पूरा शो सुन सकेंगे। सेकंडली अगर आप लोग SMS नहीं करना चाह रहे तो मेरे ट्विटर अकाउंट पे आप लोग आ सकते हैं और वहाँ पे अपने मैसेजेस हमें भेज सकते हैं। अगर आप लोग ट्विटर पे नहीं है तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आ जाइए, आपका ही फायदा है, आपको ही उसमें फ्री मैसेज मिल जाएगा। तो ट्विटर पे www.twitter.com/minhajaliaskari और ट्विटर पे आप मैसेज करेंगे तो आज से हम फ्रॉम टुडे फेसबुक लाइव के थोड़े से मैसेजेस पढ़ूंगा लेकिन ट्विटर हमारा बेसिक एक फंक्शन होगा SMS पढ़ने के लिए। यूट्यूब हमारा एक चैनल है जहाँ पे आप हमारा पूरा एपिसोड सुन सकेंगे एंड 103 का एयर वेव मीडियम तो मौजूद है जहाँ पे आप पूरा का पूरा हमारा शो सुन सकते हैं। बढ़ते अपनी फर्स्ट ईमेल की तरफ जो कि हमें भेजी है शोएब ने। शोएब कहते हैं, वेलकम बैक, फाइनली द शो इज बैक, द लॉन्ग वेट इज ओवर। आई हैव बीन एन एक्टिव लिसनर टू योर शो एंड ऑल दिस टाइम आई हैव शेयर्ड ऑल द एक्सपीरियंसेस दैट हैपेंड टू माय फ्रेंड्स एंड फैमिली। टुडे व्हाट आई एम अबाउट टू शेयर हैज हैपेंड विद माय करंट एंड इमीडिएट फैमिली। आई गॉट मैरिड इन फेब दिस ईयर। We shifted to a bigger flat in FB area, block 13, Gulberg. I can tell you the name of the project I'm living in currently. Achha se unhone mention karne se mana kiya. Now since I have moved in this flat before my wedding, everything was great, but just that I had problem with the management and I kind of lost my job. But since then we started having financial issues and it only got worse. I never believed that this apartment had anything to do with it, but few incidents led me to believe otherwise. Things that we used to keep at one place were usually lost and later found at a whole other different place. You won't believe this, but after my marriage, once my wife took off her earrings and kept them on the bed in front of me. Within 5 minutes, she tapped my shoulder while I was busy watching a TV show on my laptop. She asked me if I had seen the other earring. She just kept here and I nodded
that yes, they were just here, but there was only one earring. I started looking, and trust me, we both looked over all the room but couldn't find it. Even I looked under the bed with the help of a torch, but there was nothing there. Just dust. I came back to my side of the table. I came to the side of my bed, and still there was no sign of the ring. We looked all over the bed but couldn't find it. My wife started praying because it was her gold earring. To my surprise, when I looked again at my side of the bed, it was lying there plain in sight. I can swear to you, right, I wasn't there, because me and my wife collectively looked about 4 or 5 times. This was alarming for me. Again, my mom was sleeping in the night when she woke up in the middle of the night around 3:30 a.m. She saw a shadow walk, a shadow-like thing standing in front of her bed, who jumped on her and sat on her chest. My mother couldn't scream, as it some kinda locked her chest and her voice. She started praying all that she could, and later the thing got off her chest and moved out of the room and vanished towards our kitchen. Similar sort of things have happened to me and my family in this apartment. Later I found out that the family living previously here left within 4 months due to unknown reasons. I am still living in the same place and trying to find another apartment so we can shift ASAP. If you want to know more about this place, please let me know. I would be happy to tell you in detail. Chalin, thank you, Shoaib. Bahut bahut shukriya, aapne apna waqia humse share kiya. And आपके लिए दुआ है, और तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि इनकी सेहत के लिए, इनकी सिक्योरिटी के लिए दुआ कीजिए, और उम्मीद करते हैं कि आपको जल्द से जल्द घर मिल जाएगा कोई ना कोई, इंशाल्लाह. सिमिलर केस हुआ ये कि मैं कल एक अपने दोस्त के घर गया, गुलिस्तान जौहर. तो वहाँ मैं कुछ नए लोग भी मौजूद थे जिनसे फर्स्ट टाइम मिल रहा था. इंट्रोडक्शन हुआ, उनको मैंने बताया कि मैं रेडियो पे एक हॉर शो करता हूँ. तो उन्हें उनको लगा, उनको कहाँ हमने सुना है, बिल्कुल फलाना ढिमकाना. और उसके बाद हम बातें करने लगे, और जैसे ही अब लोगों को पता चलता है कि मैं हॉर शो करता हूँ, तो वो फौरन ही कॉन्वर्जेशन शुरू हो जाती हैं. तो उन्होंने एक गुलिस्तान जौहर के एक अपार्टमेंट का बताया, जिसका नाम मैं नहीं लेना चाहूँगा, बहुत सारे लोग वहाँ का सुन रहे होंगे, लेकिन वो एक मशहूर अपार्टमेंट है, उसके बारे में एक आर्टिकल भी आ चुका है. तो वो बताती हैं साहिबा कि उनकी ससुराल जो थी वो एक फ्लोर नीचे रहती थी और उनका अपार्टमेंट ऊपर था. तो वो बहुत ही कम ऐसा होता था कि अपने अपार्टमेंट में टाइम गुजारें, वो ज़्यादातर टाइम जो है अपने ससुराल में नीचे गुजारती थी, और रात को सोने के लिए ऊपर अपने अपार्टमेंट में आती थी. तो जैसे ही उन्होंने उस अपार्टमेंट को ख़रीदा, बल्कि रेंट पे आई थिंक थी, वो रेंट किया, तो वहाँ पे अजीब व गरीब मसले मसाए शुरू हो गए. मियाँ की एक अच्छी लगी बंदी जॉब थी जो कि ख़त्म हो गई, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आना शुरू हो गए, रिलेशनशिप ज़रा डामाडोल होना शुरू हो गया. उसके बाद बताती हैं कि आए दिन ऐसे ऐसे वाक़यात होना शुरू हो गए जो समझ नहीं आती थी. अच्छा, ये खातून जो थी, इनकी वो वाली मेंटेलिटी थी जो हर एक नॉर्मल इंसान की होती है कि जिन्नात विन्नात कुछ नहीं होते भाई, तो इंसान का वहम है. लेकिन जब चीज़ें होना शुरू होती हैं एक के बाद एक, जब आपका दिमाग लॉजिक्स नहीं ढूंढ पाता, तो आपको समझ में आता है कि अच्छा, ये कुछ और मामला है. कहती हैं कि मैं अपने पूरे घर की, उनको OCD था, सफाई की एक बीमारी होती है कि इंसान को सफाई करनी होती है, और पाकिस्तानियों को बड़ी कॉमन पाई जाती है बीमारी. तो यदि मैं अपने घर की एक एक कोने की सफाई करके निकल ही रही थी कि मैंने देखा एक दरवाजे पे खून के कलर के छींटे पड़े हैं. पहले तो उनको लगा कि अपार्टमेंट में रहते हैं तो ऊपर से किसी ने पान की पीक फेंकी होगी, गुटखा खाते हैं तो थूक देता है, तो किसी बच्चे ने कलर फेंक दिया होगा.
लेकिन अजीब बात ये थी कि जिस रूम में वो धब्बे पड़े हुए थे वहां पे खिड़की नहीं थी, तो इस तरह तो आ नहीं सकता। ना घर में कोई बच्चा मौजूद कि किसी ने शरारत कर दिया। खैर, सफाई फाई करके वापस वो चली गई। फिर कोई 4-5-6 दिन गुजरे। अब वो कह रही कि मैं सफाई करके जाऊं वापस अपने घर, जब रात को तो मट्टी मट्टी हो, ऐसा लगे कि घर सफाई नहीं हुई भी थी। खिड़कियां देखें तो वो बंद हों, दरवाजे देखें तो वो बंद हों, तो मट्टी का आना, घर का गंदा होना समझ नहीं आता। फिर हल्के हल्के करके मूवमेंट शुरू हुई, प्रेजेंस होना शुरू हुई। सोते में ऐसा महसूस होना कि जैसे कोई देख रहा है, किसी की प्रेजेंस फील होना, ऐसा लगना कि आप अकेले नहीं हैं, चीजें इधर से उधर मूव करना। बात इस हद तक खतरनाक तरीके से पहुंच गई कि लोगों की शक्लों में उनको चीजें नजर आना शुरू हो गई, अपने मियां की शक्ल में, अपने सास की शक्ल में। एक पॉइंट ऐसा आया कि उनको वो घर छोड़ना ही पड़ा। इंटरेस्टिंग बात इस सारे वाक्य में ये है कि इनको ये अपार्टमेंट छोड़े हुए आज से 5-6-7 साल हो गए। एक आर्टिकल छपता है मैंगो बास पे या पढ़लो पे एक ऐसे अपार्टमेंट के बारे में। वो अपनी उस आर्टिकल को पढ़ती हैं और वो पढ़ रही होती हैं कि गुलिस्तान जौहर के एक अपार्टमेंट में इस तरह के वाकयात होते हैं। और जब उन्होंने पूरा वाकया पढ़ा, पूरी कहानी पढ़ी, तो उनको एहसास हुआ कि ये तो बिल्कुल वही चीजें हुई हैं जो मेरे साथ हुई थी। उन्होंने किसी तरीके से उन साहिबा को कॉन्टेक्ट किया जिनके ऊपर वो आर्टिकल लिखा गया था। जब उनसे कॉन्टेक्ट हुआ, उनसे पूछा कि ये कौन सा अपार्टमेंट है, तो उन्होंने उसी अपार्टमेंट का नाम बताया जिसमें वो साहिबा भी रहती थी। उसके बाद उन्होंने पूछा कि अपार्टमेंट नंबर कौन सा है, कौन से फ्लोर पे था, तो वही सिमिलर अपार्टमेंट, वही फ्लोर, वही बिल्डिंग नाम, यानी कि वही अपार्टमेंट के बारे में उस आर्टिकल में लिखा हुआ था। टिल डेट कहते हैं कि वो अपार्टमेंट कभी रेंट आउट नहीं होता, 8th फ्लोर पे है वो, इतना ही मैं बता सकता हूं, बाकी वहां पे बहुत सारे लोग रहते हैं। तभी कहा जाता है कि जब भी किसी नए घर में आप शिफ्ट हो तो कुरान की तिलावत इतना अच्छा हो कि आप खुद करें, कुरान शरीफ रखें, नमाज पढ़ें, पाक साफ रखें उस जगह को। लेकिन बहुत सारी ऐसे वाकयात भी मैंने सुने हैं लोगों के, जब उन्होंने ये सब भी किया है लेकिन उसके बावजूद मसले मसाइल हुए। जनाब, उन तमाम लोगों के मैसेजेस पढ़ लेते हैं फेसबुक लाइव पे जो अभी फॉरेन मैसेजेस कर रहे हैं। वो इसलिए क्योंकि विद इन 5 मिनट्स फेसबुक लाइव हमारा बंद हो जाएगा। तो आप तमाम लोग जितने भी अभी फेसबुक लाइव हमारे हैं मौजूद, वो जाइए फॉरेन, हमारा यूट्यूब चैनल है www.youtube.com/minhajaliaskari, उसको ज्वाइन कीजिए और वहां पे हमारी पूरी एपिसोड अपलोड होगी, आप वहां पे ये पूरा शो सुन सकेंगे। यूसुफ, आपका मैसेज आया है, थैंक यू सो मच। सईदा आमना, थैंक यू, वालेकुम अस्सलाम आपको। मोहम्मद फैसल, वाजिद हुसैन एंड अली खान, थैंक यू। नहीं, जितने भी आप लोग नाम ले रहे हैं इनमें से कोई एक ऐसा नाम नहीं है। फारूक रहमानी, थैंक यू सो मच, आपका मैसेज आया हुआ है। इसके अलावा फातिमा हुसैन, थैंक यू, एंड सैयदा आयशा पाबा, शुक्रिया। किस्सा अहमद,
थैंक यू सो मच, आपका भी तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब अब हमारा फेसबुक लाइव जो है वो खत्म हो रहा है, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप जाके हमारा यूट्यूब चैनल ज्वाइन कर लीजिए, और इसके अलावा अगर आप लोग अपने एसएमएस हमारे शो में शामिल करना चाहते हैं तो twitter.com/minhajaliaskari ज्वाइन कीजिए, और ट्विटर पे जितने मैसेजेस आएंगे हम कोशिश करेंगे पढ़ने की। बढ़ते हैं अपने एसएमएस बोर्ड की तरफ जहाँ पे लोग अपने मैसेजेस कर रहे हैं हमें। मायदा आपका मैसेज आया, थैंक यू सो मच। मिसेस अंसारी, मस्त एफएम 103, अस्सलाम वालेकुम, वाओ मिनहाज वंडरफुल टू हियर यू आफ्टर लॉन्ग टाइम, आई डिडंट नो यू वर ऑन 103, लुकिंग फॉरवर्ड टू लिसन टू योर प्रोग्राम इन फ्यूचर, आई लाइक द बैकग्राउंड लिटिल ईरी, गुड टू हियर यू, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू सो मच मिसेस अंसारी, बहुत बहुत शुक्रिया। आसिफ आपका मैसेज आया, थैंक यू सो मच। अली सलाम मिनहाज, Have you seen video iPad goat? नहीं, sorry Ali, मैं नहीं देख पाया, I'm so sorry. अगर आपसे request है, अगर हो सके तो आप मुझे Ali Twitter पे इसका link भेज सकते हैं, it will be much easier for me. Minhaj, me and my sisters are your number one fan. I'm very happy that you're back. Zain Chacha, thank you, बहुत बहुत शुक्रिया आपका. Minhaj, Saifullah, आपका message आया, बहुत बहुत शुक्रिया. शामीर थैंक यू, मुजम्मिल अंसारी रमज़ान मुबारक, आप तमाम लोगों को भी रमज़ान मुबारक. यासिर पाशा थैंक यू, मुर्तज़ा बहुत बहुत शुक्रिया. एहसन सर कोई हॉरर वाक्य सुना, सर ये पूरा शो ही इन्हीं पे रिलाई करता है, बिल्कुल हम सुनाएंगे आपको. मिनहाज थैंक यू, जान शेर आपका मैसेज है, बहुत बहुत शुक्रिया. फैज़ान अशरफ बहुत बहुत शुक्रिया, हम वक्त के साथ साथ जो है आप लोगों के मैसेजेस शामिल करते रहेंगे, ईमेल्स पे हम ज़रा फोकस भी करेंगे. अगर आप लोग अपनी ईमेल भेजना चाहते हैं तो official.minhajaliaskari@gmail.com पे अपने ईमेल्स हमें भेज सकते हैं. खैर जो सेकेंड ईमेल है हमारे पास वो अरशाक आरिफ हैं, अरशाक इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग आपका यही नाम है. वाकया कुछ ये है कि ये वाकया मेरी पैदाइश से भी पहले का है. मेरे वालिद उस वक्त रफली 25 साल के थे और न्यू कराची में उनकी रिहाइश थी. उस मोहल्ले में एक बड़े रंगीले मिजाज और बड़े ही पुर असरार हरकतों वाले मौलवी साहब रहा करते थे, जो दिन में सारा दिन शायद घर में सोते रहते थे, क्योंकि ना तो बाहर नजर आते थे, ना घर से कोई टीवी या बात करने की आवाज आती थी. रात में उनके घर की लाइटें जल रही होती थीं और वो अंदर मौजूद होते थे. मोहल्ले के कुछ लोगों ने जांच पड़ताल की तो पता लगा कि मौसूफ अमलियात में मुलव्वस थे और काला इल्म करते थे. घर की तकरीबन हर दीवार काले रंग की थी और उनका अगर कभी किसी से मुकालमा होता था तो उनकी आई कांटेक्ट और बात करने के अंदाज बहुत पुरअसरार और खौफजदा करने वाला था. एक दिन मोहल्ले के कुछ लड़कों से वो कहने लगे कि मैं सोना बनाने जा रहा हूँ. ये बहुत अजीब सी बात थी जो उन्होंने की. सब उनका मजाक उड़ाने लगे कि ये सोना बनाएंगे अपने घर में अमल करके. मिनहाज ये कोई मेड अप स्टोरी नहीं है. अगले कुछ दिन तक वो बाहर मामूल के मुताबिक दिखाई भी दिए और गालिबन फोर्थ या फिफ्थ नाइट को उनके घर से चीखने चिल्लाने की आवाजें आने लगी जो कि पूरे मोहल्ले ने सुनी. कुछ देर बाद वो आवाजें आना बंद हो गईं. सुबह जब कुछ लड़कों ने अंदर झांकने की हिम्मत की तो उनके होश उड़ गए और फौरी तौर पर पुलिस को बुलाया गया. वो आमिल साहब तकरीबन आधा बरहने सोफे पे मुर्दा हालत में पाए गए थे, उनके मुंह से झाग निकल रहा था. आज तक उस मोहल्ले में किसी को
نہیں پتا چلا اس رات آخر ہوا کیا تھا. وہ کہتے ہیں کہ برے کاموں کا انجام بھی برا ہی ہوتا ہے. اب ہماری فون لائنز کھل چکی ہیں. نمبر از 0213452079 0213452079 وہ نمبر ہے جہاں پہ آپ لوگ ہمیں کال کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہے یا پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ساری باتیں بیکار ہیں, یہ سب جھوٹ ہے, یہ انسان کے دماغ کا ایک فطور ہے اور لوگ بیوقوف بناتے ہیں, تب بھی آئی ویلکم یو کہ آپ لوگ ہمیں کال کر سکتے ہیں. بس ریکویسٹ یہ ہے کہ ایک اچھے مہذب سٹائل میں ہم بات کریں, کیونکہ بہت سارے لوگ سن رہے ہوتے ہیں, کوئی بچہ سن رہا ہوتا ہے, کوئی بوڑھا سن رہا ہوتا ہے, کوئی خواتین سن رہی ہوتی ہیں, تو ہم ایک احترام کے اس میں رہ کے بات کریں. چلیں جناب بڑھتے ہیں اپنے فرسٹ کالر کی طرف اور دیکھتے ہیں لائن پہ کون ہے موجود. ہلو. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب, کون ہے ہمارے ساتھ لائن پہ موجود؟ سر محمد ایاز بات کر رہا ہوں. جی ایاز صاحب, کیسے ہیں؟ الحمدللہ, اللہ کا بڑا کرم ہے سر. جی آپ کا ان باتوں پہ ہے یقین؟ سر میرے ساتھ پچھلے سے پچھلے رمضان ایک واقعہ پیش آیا. اچھا. اور بڑا ہی عجیب و غریب واقعہ تھا. اصل میں میں بیسکلی 8 سال پہلے میں بلائنڈ ہو گیا. صحیح ہے. اور میں آپ کا ایک پڑوسی چینل ہے جہاں پہلے آپ پروگرام بھی کرتے تھے, تو رمضان میں میرا پروگرام تھا اس چینل پہ. مطلب میں ایک صدقہ ہوں, نعت خوانی وغیرہ کرتا ہوں. تو رمضان میں آپ کو پتہ ہے افطار نشریات وغیرہ جو ہوتی ہیں اس میں میں گیا ہوا تھا. تو رات میں مجھے رکشہ وغیرہ کروا کے دیا گیا, تو میں رکشے میں بیٹھ کے جب جانے لگا نرسری سے اندر کی طرف, تو رکشے والے نے بولا بھائی رکشہ خراب ہو گیا, آپ 2 منٹ اترے میں جو ہے نا آپ کو بٹھاتا ہوں. اچھا پیسے میں ان کو پہلے دے چکا تھا. خیر انہوں نے مجھے اسٹارٹ کر کے رکشہ وہ بھاگ گئے رکشے والے صاحب. اب میں آگے کو بڑھا, میرا ہاتھ میں آپ کو پتا بلائنڈ لوگ وائٹ کلر کی سٹک استعمال کرتے ہیں, تو میں سٹک استعمال کرتے کرتے آگے جا رہا تھا, تو ایک جگہ نا بہت سارا کچرا پڑا ہوا تھا. مجھے اندازہ ہوا کہ یار یہاں کچھ کچرا ہے کچھ, لیکن جس طرف میں سٹک گھما وہاں پہ کچرا. اب مجھے لگا مجھے اسی میں سے جو ہے نا بیچ میں سے مجھے جانا پڑے گا. تو میں نے جیسے ہی اپنا قدم آگے بڑھایا تو مجھے کسی نے پیچھے سے آواز دی رکے رکے. میں فوراً رک گیا, قدم آگے نہیں بڑھایا. پیچھے سے کچھ صاحب آئے, انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے آگے بولنے لگے بیٹا اگر آپ آگے بڑھتے نا تو یہ نالا تھا, نالے کے اوپر جیسے کچرا بہت سارا آیا ہوا ہوتا ہے اور پتہ نہیں چلتا آپ کو, تو اس طرح کا معاملہ تھا.
सही. मैंने बोला खैर ठीक है, लेकिन मैं उस ब्लाइंड हूँ. ये बात मैं आपको इसलिए दोबारा बता रहा हूँ कि जब उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा उसके बाद मुझे उनका चेहरा नजर आने लग गया. और आप मतलब कंप्लीट ब्लाइंड हैं जी? आपको बिल्कुल नहीं दिखाई देता? नहीं नहीं, मुझे बिल्कुल नजर नहीं आता. और ये तकरीबन मुझे 8 साल हुआ, उससे पहले मुझे नजर आता था. सही. तो फिर उन्होंने मुझे खैर अंदर से लेके गए. वो एक है बेकरी है मशहूर, ये महमूदाबाद की तरफ आप आगे जाते हैं. तो उन्होंने मुझे गली से बोला कि आप जो है ना इस गली से बेटा सीधा सीधा चले जाए, मेरे को आगे जाना है. मैं उनसे बात कर रहा हूँ, करते करते जैसे ही उन्होंने मेरा हाथ छोड़ा ना कि आप सीधे निकल जाए, मैं स्टिक इस्तेमाल करता हुआ जैसे आगे जाने लगा तो मुझे नजर आना बिल्कुल बंद हो गया. तो फिर मैं इस तरह करके आगे पहुंचा तो आगे जो है ना मैंने आवाज लगाई तो एक रक्षे वाले आए. उन्होंने बोला बेटा कहाँ जाना है? मैंने बताया उन्हें यहाँ जाना है मैंने महमूदाबाद पुलिस स्टेशन के करीब. वो मुझे लेके आए तो रास्ते में उन्होंने मुझे बोला बेटा एक बात बताऊं, आपसे बात पूछूं, बुरा तो नहीं माना? मैंने नहीं कहा. आपको नफ्सियाती कोई मसला तो नहीं है? आप खुद बातें करते हुए आ रहे थे. मैं आपको काफी दूर से नोट कर रहा हूँ, मतलब काफी एक गली में जब आप एक रक्षे वाला कोने पर खड़ा होता वो काफी दूर तक देख सकता है कि ना बंदे को. तो बोले मुझे लगा आप किसी से बातें कर रहे हैं. अब मैंने उस वक्त उनको, क्योंकि मैं इन चीजों से पहले भी इसलिए गुजरा हूँ क्योंकि मैं इलाज वगैरह इस तरह के मामलात लोगों के करता था रूहानी तौर पे, तो मेरे को थोड़ा सा वो एक वो लगी. लेकिन मैं खैर उधर से खामोशी से मैं निकल आया. और दूसरे दिन जो है मैंने एक कराची का बड़ा मशहूर हॉस्पिटल है उधर जाके मैंने अपनी आंखों का चेक करवाया. तो डॉक्टर ने बोला नामुमकिन बात है कि आपको नजर ही नहीं आ सकता क्योंकि आपकी आंखों के दोनों पर्दे सूख चुके हैं पीछे से. और आपको क्लियर शक्ल याद है? आपको क्या सिर्फ शक्ल देखी थी आपने या इर्द गिर्द का इलाका भी आप देख पा रहे थे? नहीं मैं अरीब करीब मतलब ये है कि रोड देख पा रहा था थोड़ा, लेकिन मतलब उनका चेहरा मतलब इतना साफ और वाजे और खूबसूरत चेहरा था कि होता ना बंदा किसी की तरफ देखे और देखता रह जाए. उस वक्त में उनके चेहरे को और मेरे जहन में भी थोड़ा बहुत एक होता है ना कि आप एक चीज को देख के हैरान रह जाते हैं और उधर ही एक महव हो जाते हैं उस चीज में. तो मेरे जहन में ये भी तक नहीं आ रहा कि मेरे को नजर नहीं आता कुछ. लेकिन जब उन्होंने मुझे आगे छोड़ा ना कि बेटा आप सीधे चले जाए, तो जैसे हाथ छोड़ा तो मेरे को फिर वो उसी कंडीशन में मैं वापस आ गया. और ये आपके साथ ये कब हुआ था? ये मैं पिछले से पिछले रमजान की बात कर रहा हूँ, 2017 की. ये पिछले से पिछला होता है मेरा अक्सर रात के औकात. आपको पता है जो सनाखा होते हैं नात वात होते हैं उनको रात में भी प्रोग्राम्स करके वापस जाना पड़ता है. बहुत सारे मामला होते इस तरह का कुछ था. और मैं उस दिन अकेला था बिल्कुल. और आप 105 से आ रहे थे? जी जी जी. चले चले, बहुत बहुत शुक्रिया यार आपने कॉल की. थैंक यू सो मच. अपना ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा. थैंक यू. चलें जनाब नेक्स्ट ईमेल की तरफ बढ़ते हैं. सलाम, आई एम उम्मुल बनीन. चलें, इट्स फनी दैट आई हैव सो मेनी स्टोरीज टू शेयर. Stuff that has personally happened with me, around me and with people I know. Agar batana shuru karun to bahut time lag jayega, but I'll tell you this. I live in phase 5 of defense and it's been 18 years since I've been living in this apartment. Kabhi shuru mein aisa kuch mehsoos nahi hua, but everything started around when I was 10 years old. Bahut choti thi main tab aur itna kuch cheezon ka pata nahi tha. But I remember once my granddad calling my mom, asking her if everything was okay. He said that news channels mein dikha rahe the ki hamare apartment mein kuch hua hai, koi investigation regarding some murder. Jab dekha to pata chala ki hamare jo samne rehte neighbors the, neighbors ka koi wahan pe koi masla hua tha.
They were a newly wed couple. Basically, roz ladai hoti thi, shor sharaba aur maar pitai. Also because the husband used to get home drunk most of the nights and the wife used to dance for wedding occasions or something like that. Khair, phir wo shor khatam ho gaya. Reason behind this was that the husband choked his wife to death. Aur usne uski lash ko bedroom ki cupboard mein chupa diya. And then he ran away, leaving his belongings behind. Wo lash padi rahi and all of a sudden there was a strange smell. I could smell it especially because the room where her dead body was exactly adjacent to my bedroom side. Jab logon ko bhi smell bahut zyada aayi to investigation hui aur pata chala ki murder hua hai. Police ko bulaya gaya and obviously this went out to media. I was growing up and my parents never mentioned this entire incident to me, but I started seeing things. Not only me but now even my dad admits ki kuch hai jo theek nahi hai. I sometimes see a black shadow moving in the storeroom. Most of the times to aisa bhi hota hai ki raat ke time I hear loud howls. Aur mujhe kyun kisi aur ko kyun nahi aati? Because of the nearness of my room to that room of where this had happened. But it never affected me in any bad way. Don't know about others because उस टाइम के बाद जो भी यहाँ मूव हुए वो कभी भी 5-6 महीने से ज्यादा नहीं रुके. कुछ तो ये भी कहते थे कि they've seen things being thrown from one place to another and some sightings too. But जो लोग यहाँ रहने आए वो मोस्टली लेडीज होती थी who used to engage themselves in inappropriate activities. मजे की बात, ever since that murder, our apartment has been some sort of hotspot for --. यहाँ कभी डैश नहीं होती थी बट मर्डर के बाद से सब घर के नीचे जमा हो जाते हैं. इट्स लाइक एज इफ दे कम हियर टू वर्शिप ऑल टुगेदर. खैर, दिस मे सीम वेरी मीगर टू यू एंड टू मी डू समटाइम्स. लाइक आई सेड, ऑल दिस डज नॉट अफेक्ट मी सच. आई टेंड टू स्लीप अलोन इन द बेड इन कम्प्लीट डार्कनेस विद द डोर क्लोज नो मैटर वॉट. बट कभी कभार कुछ फील अजीब सा होता है. Alright, Umul, Baneen, Baba, Shukriya. Thank you so much for sending your email. And agar ho sake to do let me know ki ye kaun sa apartment hai in phase 5. Aap email kar dengi to pata chal jayega. And hopefully, ab se aapke saath kuch aisa waqia na pesh aaye. Hai, aise bahut sare apartments hain, aise bahut sare makanat hain, ilaqe hain, jo hum jin shahron mein rehte hain, unke bare mein hame ilm hota rehta hai. आप कराची में हैं तो आपको कराची के कुछ ऐसी कहानियां हैं जो हर किसी ने सुनी हुई हैं, चाहे आपका ताल्लुक लाहौर से हो, इस्लामाबाद से हो, पिंडी से हो, फैसलाबाद, मुल्तान, जहां जहां हमारा शो जा रहा है. हर एक शहर, हर एक गांव, हर एक देहात के अपने अर्बन लेजेंड्स होते हैं. गुजरात का एक बहुत मशहूर एक फिगर है जो कि इस बात पे मशहूर है कि बिल्कुल जो न्यू बॉर्न बेबीज होते हैं उनकी सैक्रिफाइसेस में उस एंटिटी का हाथ होता है. इस्लामाबाद के मशहूर मागला हिल्स, यहाँ का एक बहुत मशहूर वाक्य है कि एक हस्बैंड और वाइफ का मर्डर हुआ था, उनकी गाड़ी मिली थी, उनकी डेड बॉडीज आज तक नहीं मिल पाई. एप्टाबाद, मरी, गलियात, ये तो वो जगह है जहां पे फिर भी इंसान मौजूद हैं. पाकिस्तान में ही कुछ ऐसी जगहें हैं जहां पे आपको उस जगह पहुंचने के लिए 10-10 घंटे पैदल चलना पड़ता है. वहां पे भी जब लोग पहुंचे तो उनको ऐसा लगा कि वो अकेले नहीं है. खैर जनाब, आप लोग हमें कॉल कर सकते हैं 0213452079 पे.
या फिर अपनी ईमेल हमें भेज सकते हैं official.minhajaliaskari@gmail.com पे। इसके अलावा आप लोग हमें ट्विटर पे ज़रूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि वहाँ पे जो आप लोग मैसेजेस सेंड करेंगे हम वो अपने शो में शामिल करेंगे। और इंस्टाग्राम मिनहाज अली अस्करी नाम से है, सर्च कीजिए, फॉलो मी देयर एज वेल। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट है यूट्यूब। मेरी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान का क्या दुनिया का सबसे बड़ा यूट्यूब चैनल हम बना लें, लेकिन ये ख्वाहिश है। और इसलिए नहीं कि हम उससे बहुत सारा पैसा बनाएंगे, इसलिए क्योंकि ये कम्युनिटी बहुत बड़ी बन जाए। youtube.com/minhajaliaskari is the channel name, join us there. चलो जनाब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट कॉलर की तरफ, देखते लाइन पे कौन है मौजूद। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, कौन है हमारे साथ लाइन पे मौजूद? अभी बात कर रहा हूँ, मेमन गोट मलिक से। हबीब बात कर रहे हैं जी? हबीब साहब जी, जी। क्या करते हैं आप? मैं नाइट ड्यूटी कर रहा हूँ। नाइट ड्यूटी करते हैं, किस चीज की? यहाँ बैसों के बाड़े फार्म है, ये पुरानी ड्यूटी है, तकरीबन 15-20 साल पुरानी है। अच्छा, तो नहीं आपकी क्या ड्यूटी? है सवाल ये है। ये हमारी ड्यूटी है सिक्योरिटी की है। सिक्योरिटी की है? अच्छा जी, तो आप सिक्योरिटी गार्ड हैं? जी जी, काफी टाइम हो गया। जिस शहर में ये मेमन गोट मौजूद है उस शहर की आबादी 2.25 करोड़ हो गई है। बहुत सारे लोग कहते हैं, बहुत बढ़ गई है। बहुत सारे लोग कहते हैं अभी भी 2.5 करोड़ से ऊपर है, लेकिन मेमन गोट अभी ऊपर हाईवे से मिल गई है। मेमन गोट में आज से कोई 5-6 साल पहले या 6-7 साल पहले आया था एक दफा एक ड्रामे की शूटिंग पे, और मैं उस वक्त डर गया था क्योंकि वहां पे मुझे स्ट्रिक्टली बोला गया था हम सबको कि मगरिब के बाद जो है आप लोग कहीं नहीं जाएंगे, आप लोग एक ही जगह पे बैठे रहेंगे और सब साथ एक ही टब्बर में वापस शहर जाएंगे। अब बताइए कि वहाँ मेमन गोट में क्या हालात हैं, कैसे हैं? और हालात शुक्र सही है, हालात हमारे पास बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ पे अभी वो उस टाइम जो पहाड़ी झाड़ियाँ थी, बगीचे थे, अब बहुत कम हो गए, अभी आबादी हो गई है, प्लाटिंग ज्यादा हो गई है, ज्यादा फार्म्स हो गए, समझे? नहीं तो आपके साथ कभी कोई वाकया पेश आया? आपकी तो नाइट ड्यूटी होती है। हाँ नाइट ड्यूटी में रात का एक वाकया मैं बता रहा हूँ तेरे को, रात का, कल रात का, समझे? कल रात का? हाँ हाँ, मैं छत पे लेटा हुआ था, थोड़ी आधी मतलब जैसे नींद में आदमी मिल गए, लग जाती आके थे तो तकरीबन यहाँ से 1 मील के दूर में दूसरा हमारा साथी है, समझा? नहीं सही। तो मैं बैठा था, थोड़ा जाग भी रहा था ऐसे, तो एफएम पे जो गाने सुन रहा था एलजी पे मोबाइल पे, तो वो बंदा ऊपर चढ़ के आ गया, मैं छत पे बैठा हुआ था। सही। वो मेरे को आवाज दे रहा है, जल्दी नीचे आ जा यार, जल्दी नीचे आ जा, ऊपर क्या कर रहा है तुम? तो मैं एकदम उठा, चप्पल मैंने पहनी, टॉर्च उठाई, तो वो मेरे सामने जा रहा, सीढ़ी से नीचे उतर रहा है, मैं उसके पीछे आ रहा हूँ। तो जैसे मैं गेट से बाहर निकला तो बाहर है रोड ऐसे खुला हुआ, अरे ये बंदा किधर गायब हो गया? अच्छा, इधर देखो उधर देखो आगे पीछे तो ये है ही नहीं। तो मैंने उसको कॉल की, मैंने कहा यार तुम कहाँ हो? बोला मैं अपनी जगह पे हूँ। मैंने कहा तू अभी मेरे पास आया था? बोला नहीं यार मैं अपनी जगह पे हूँ। यार ये कैसे हो सकता है? मैंने कहा, बोला तेरे को वहम है? मैंने कहा तू मेरे सामने सामने आ रहा है, तू आवाज दे रहा है, अभी उठ जा यार, क्या कर रहा है, नीचे आ जा। तो इस तरह के ऐसे वाकया एक तो चक्कर पहले भी हुआ है, लेकिन बाकी तो और कोई से नहीं। अच्छी जी, तो हो सकता है आप वाली स्टेट में थे कि आपको आधी नींद आ रही थी, आपको आप सोने वाले थे, तो हो सकता है वहम हो। बिल्कुल मैं जाग रहा था, मतलब नींद में नहीं था, रेडियो पे सुन रहा था, बाकायदे बैठा हुआ था ऐसे, लेटा भी नहीं था, आंखें खोल के ऐसे देख रहा हूँ, ये सीढ़ी से ऐसे ऊपर आया, सर उसने उठाया, मेरे को आवाज दी और मैं उसके पीछे उठ के चलने लग गया हूँ।
वो जा रहा है, मैं उसके पीछे पीछे जा रहा हूँ। वो सीढ़ी से नीचे उतर गया, वो गायब हो गया। तो मैं गेट खोल के बाहर आ गया, बाहर रोड है उसके, इधर देखूं उधर देखूं तो ये गायब हो गया। यार ये मैंने कहा क्या हो गया, जब मैंने उसको फोन किया बोला मैं तो अपनी जगह पे हूँ, वो यहाँ से तकरीबन एक मील के पास लाए। अच्छा चलें, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू, अपना ख्याल रखिएगा, थैंक यू, ओके, अल्लाह हाफिज। चलें जनाब, बढ़ते हैं अपने ट्विटर अकाउंट की तरफ और देखते हैं कौन लोग अपने मैसेजेस कर रहे हैं। अनस शमसी कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम मिन्हाज, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप शो के स्टार्ट में माइकल जैक्सन का थ्रिलर गाना नहीं लगाया करें, बल्कि अपने सीजन वन में जो इंट्रो था वो चलाया करें। चलें अनस, और बहुत सारे लोगों ने भी मुझसे पूछा था कि हमारा पुराना वाला बैकग्राउंड म्यूजिक क्यों नहीं हम चला रहे। दो रीजन हैं और प्रिसाइसली यही रीजन हैं। एक, ये अब जब जब एपिसोड हमारी लेटेंट हॉर्स शो की यूट्यूब पे जाती है तो वहां पे मुझे डिस्क्लेमर आ जाता है यूट्यूब की तरफ से कि ये गाना आप जो लगाए हुए हैं बैकग्राउंड म्यूजिक, ये फलाना आर्टिस्ट का है और इनका एक कॉपीराइट क्लेम है आपके ऊपर, तो वो एपिसोड मुझे हटानी पड़ जाती है क्योंकि आई डोंट ओन दैट म्यूजिक। सेकेंडली, वो मैंने उनसे, उन म्यूजिशियन से ईमेल पे बात की तो उन्होंने इतने महंगे रेट बताए मुझे, इतने महंगे। मैंने कहा नहीं भाई, दूसरा ही लगा लेते हैं, आप छोड़ दें, अल्लाह हाफिज़। अब कभी इंशाल्लाह पैसे जमा हो गए तो हम वो म्यूज़िक ऑफिशियली उनसे पूरा ख़रीद लेंगे और फिर हम चला लेंगे। तो ये कहानी है बैकग्राउंड चेंज होने की। खैर, इसके अलावा अशीरा अली अब्बासी, आपका एक ये हमारी ट्विटर पर जो है कॉन्स्टेंट इनका मैसेजेस आते रहते हैं, तो थैंक यू सो मच फॉर फॉलोइंग मी, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इसके अलावा सकीना ज़िया, थैंक यू सो मच, आपने भी मैसेज किया है। अदनान, थैंक यू। माज नसीर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। मेहर हुसैन, थैंक यू, ये मौलवी साहब वाली ईमेल आपने लास्ट शो में भी सुना चुके हैं। ओह सॉरी मेहर, इतनी ईमेल्स बहुत सारी आई हुई थी तो मुझे याद नहीं रहता, आई एम सो सॉरी अगर मैंने रिपीट कर दी, आई विल ट्राई टू रीड अनदर ईमेल। सही है। इसके अलावा दानियल इरफान, थैंक यू सो मच, आपने भी मैसेज किया। अच्छा, जो ट्विटर पर लोग मैसेजेस करते हैं उनसे रिक्वेस्ट एक है आसानी के लिए कि #LNHSWithMinhaj करके आप मैसेज अपना सेंड करें तो वो डायरेक्टली मेरे पास आ जाएगा और मेरे लिए आसान हो जाएगा आपका मैसेज पढ़ना। बढ़ते अपने नेक्स्ट कॉलर की तरफ, शो को खत्म होने में 20 मिनट बाकी हैं, कोशिश करते हैं कि ज्यादा ज्यादा कॉल्स लें, ज्यादा ज्यादा लोग ईमेल्स पढ़ें। देखते हैं लाइन पे कौन है मौजूद। हेलो, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, हैदराबाद से। जी अर्शद साहब, कैसे हैं आप? पिछले वीक मैंने आपका शो ना सुना था तो हवा के दस्ते नसीहत आ रही थी जी। आज बड़ी कोशिश के बाद नहीं आ रही, मगर आपसे बात हो जाए ना। चले बाबा, किसी दफा भी मिलाया तो नहीं मिला, कोई बात नहीं, अब तो आज तो मिल गया। हाँ, अच्छा ये बताइए कि आप, आपका इन इन वाकयात या इन मामलात पे क्या आपका स्टांस है? बस देखिए, कुरान तो है, उसमें तो है ये सब और अच्छा, यहाँ तक मैंने सुना है कि हर घर की छत पे कैसे जन्नत होते हैं, जब आप खाना खाते हो तो वो आते हैं और अगर आपने बिस्मिल्लाह पढ़ी तो फिर वो होता। और दूसरा ना, ये भाई कराची की बात है, मैं वहाँ रहा भी हूँ काफी टाइम ना, तो वाटर पंप पे एक बंगला था, मेन वाटर पंप पे ना, अब तो ब्रिज बन गया वहाँ बिल्कुल अनारकली के सामने ना, पीएम हॉल के बराबर में पेट्रोल पंप के साथ। सही। तो वहाँ बंगला था ना, तो उसकी वालदा थी कोई, तो वो बस बनवा दी थी, तो वो जगह ना अभी तक मतलब वो आबाद नहीं सही से हो पाई है। जैसे शॉपिंग सेंटर बिल्कुल वैरान पड़ा है, ज्वेलर्स की दुकानें खुली थी और कहते हैं वहाँ बस कुछ चीजें कभी नजर आ जाती किसी को ना,
और मैंने भी देखा है ये बात है समझे। तो आपने क्या देखा है? मैंने बस ये रात में ना वहाँ था मैं तो तकरीबन 3 बजे के टाइम में ना एक शख्स को बाथरूम जाते देखा और फिर वो बस बाथरूम में गायब हो गया ना और दरवाजा बंद था तो जब दरवाजा मैंने हल्का सा धकेला तो खुलता चला गया ना और अंदर कोई भी नहीं था। अच्छा वो पूरा ना मतलब बंद था जैसे मेरे लाइन का एक हॉल नमूने का था ऊपर ना सही। तो और कुछ वहाँ के लोग भी कभी कभी इन बातों का फिक्र करते हैं जीने पे भी कभी किसी को कोई चीज नजर आती है जैसे बुढ़िया व्हाइट कलर में कपड़ों में ना और बच्चों में तो खास तौर पे बच्चों को दिखाई देती है। अब फल्ला आलम देखो क्या कह सकते हैं हम। और ये वाटर पंप की तरफ ही कोई इलाका है उधर की जी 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 अगर आप तो वहाँ है ना तो कभी आप वहाँ वॉच किएगा ये मेन वाटर पंप है ना पेट्रोल पंप है पीएम हाल भी है शादी हाल जो अब महल बंद कर दिया गिरा दिया क्या किया उसके बिल्कुल बराबर में फ्लैट बने हुए। अच्छा चले हाँ तो जी जी मामजी अली पट्टी में ना मामजी हॉस्पिटल के साथ ही आगे थोड़ा सा सही है। चले बहुत बहुत शुक्रिया आपका थैंक यू। अगर वहाँ से और यहाँ से भी नशा कर रहे हैं किधर से हैदराबाद से अभी सुनता है प्रोग्राम ना अभी हमारा शो नहीं आ रहा रेडियो पे नहीं अभी नहीं आ रहा ना हवा के दस्ते हम सुनते हैं क्योंकि फेसबुक वगैरह इस चीजें में मैं इस्तेमाल नहीं कर सकता। कर लें क्यों नहीं करते? तो जैसे आपका पंजाब में लाहौर से फैसलाबाद से आता है ना इस तरह यहाँ हैदराबाद से सिर्फ कराची को रखा है आपने हैदराबाद को भी ले। वो मसला ये है कि हमारा ना हैदराबाद में हमारा स्टेशन नहीं है तो इसलिए नहीं आ पाता। अभी नहीं है जैसे आने वाले टाइम में आप करिएगा ताकि हम भी इन प्रोग्रामों को सुन पाए। मैं हैदराबाद आऊंगा आपके लिए बस मैंने आपको वादा कर दिया। शुक्रिया बहुत बहुत मेहरबानी मगर नशाज देखे हम मतलब बहुत मिस करते हैं प्रोग्राम ना कराची में आते जाते सुन लेते हैं या हवा के दर से या फिर कभी गर्मियों में ना आती तो फिर सुन लेते। बहुत बहुत शुक्रिया आपका थैंक यू। जला बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट ईमेल की तरफ जो कि हमें भेजी है माहीन आमिर ने। वो कहती है ये वाकया गुलिस्ताने जौहर के एक अपार्टमेंट का है और ये 2001 की बात है। मेरी नानी वहाँ रहा करती थी और मेरी वालदा की नई शादी हुई थी और मेरी खाला का बेटा हुआ था। अक्सर जब मेरी खाला और नानो काम में बिजी होती थी तो उनके बेटे के साथ कोई खेलता था। मेरे कजन्स के हंसने की आवाज आती हंसने की लेकिन कोई नजर नहीं आता था। वो किसके साथ खेल रहा होता था और उसको कुछ टॉयज खुद ही जैसे रिमोट कंट्रोल कार्स खुद ही चलने लगती थी। बॉल से कोई खेलता था। एक दफा की बात है मेरी नानी बेडरूम में सो रही थी तो उनको ऐसा महसूस हुआ कि कोई पैरों की तरफ है तो उन्होंने जब आंख खोल के देखा तो उनके पैरों के पास कोई चीज खड़ी थी ब्लैक कलर की जिसकी जबान रेड थी। वो बहुत ज्यादा पड़ा करती थी और दम करती थी। जब वो रूम से भागी तो उनके पीछे से छन छन की आवाज आ रही थी। उनको मोहल्ले में किसी ने मौलवी का बताया तो उन्होंने बताया कि तांबे के प्लेट पर कुछ लिख कर दिया और कहा कि इसको जला दें चूल्हे पर अगर लाल हो जाए तो घर छोड़ देना। फिर वही हुआ प्लेट रेड हो गई। उसके दूसरे दिन ही मेरी नानी ने शिफ्टिंग कर ली। आज भी उन अपार्टमेंट्स में इस तरह के वाकयात होते रहते हैं। चले माहीन आमिर बहुत बहुत शुक्रिया आपने अपने मैसेज किया लेकिन इनकम्प्लीट
واقعات تو اگر ہو سکے تو ڈیٹیل میں آپ بتا دیجئے زیادہ آسانی ہو جاتی ہے پڑھنے میں بھی اور بتانے میں بھی. Welcome back. Few days ago YouTube پہ ایسی mermaids کے اوپر ویڈیوز دیکھی تھی تو ان میں مجھے لگا کچھ ویڈیوز کے ریئل ہیں, کبھی اس کے بارے میں بھی بتائیں کہ mermaids exist کرتی ہیں کہ نہیں. I don't think so. میرا دماغ تو کہتا ہے کہ ایسی کوئی چیز exist نہیں کرتی, مطلب انسان اور مچھلی کا تو کراس نہیں ہو سکتا نا, مطلب امپاسبل ہے. ہیومن میرا دماغ نہیں مانتا, لیکن یہ مسٹریز اتنی ساری موجود ہیں تھے کچھ بھی ہو سکتا ہے بھائی. اب تو کسی بھی چیز پہ زیادہ سوال نہیں کیا جا سکتا, آپ کو نہیں پتا تھا کہ جواب کیا آ جائے. لیکن یہ جو ہے مرمیڈ والی کہانی ہے تو مجھے ذرا تھوڑی سی وہ لگتی ہے. وہ اس کا بھی کہا جاتا ہے سیف الملوک پہ اتنی خوبصورت جگہ ہے, اس کی خوبصورتی کو اس طریقے سے ڈیفائن کیا جاتا ہے کہ کہا جاتا ہے کہ وہاں اتنی خوبصورتی ہے کہ وہاں پہ پریاں آتی ہیں نہانے کے لیے. یہی سن کے نا میں اپنی بیگم کے ساتھ میں نے کہا چلو بھائی چلتے ہیں پریاں دیکھیں پریاں کیسی ہوتی ہیں. تو ہم پہنچ گئے سیف الملوک, وہاں پہنچے تو سب سے پہلے یہی ہم حیران رہ گئے کہ اتنی خوبصورت جگہ ہے کہ پریاں آئیں گی. خوبصورتی دیکھی تو وہاں پہ کچرے کا ڈھیر, کیونکہ انسان پاکستانی پہنچ گئے تھے ادھر, جب جہاں پاکستانی پہنچتے ہیں وہاں گندگی پہنچتی ہے, تو وہاں پہ ماشاء اللہ سے گندگی تھی. تو وہ گندگی کو دیکھ کے پھر میں نے کہا کہ اچھا بھائی پریاں کہاں ہوتی ہیں. تو وہاں کے لوکلز جو بھی گاڑی چلا رہے ہوتے ہیں ان سے پوچھا تو ان میں سے کسی نے کہا کہ وہ فلانا دنوں میں کبھی کبھی نظر آتی ہیں. میں نے کہا چلو وہ فلانا دن کون سا ہوتا ہے, وہ چاند کی وہ والی تاریخ ہوتی ہے. میں نے کہا چلو بھائی واپس ہم آ گئے, پورا پاکستان وہ پنجاب ونجاب گھوم کے اتفاق سے وہی چاند کی تاریخ ہمارے انہی دنوں میں آ رہی تھی. تو میں نے کہا چلو بھائی اب دوبارہ چلتے ہیں, اتنے انکوئزیٹو ہوئے تھے. تو رات کو بھی ہم چلے گئے, مغرب کے بعد ہم نے ایک اسپیشل گاڑی لی, نے کہا ہمیں لے کے جاؤ ہمیں نہیں پتا ہمیں جانا ہے. وہ بھی یہی کہتا رہا کہ سر آج وہ رات ہے جب وہ آتی ہیں وہ ہوتا ہے فلانا. بھائی کچھ نہیں ہوا, پوری رات بیٹھے رہے, اب کو پانچ چھ گھنٹے بیٹھے رہے ہم اندھیرے میں, ڈر بھی لگ رہا تھا, جنگل سامنے پہاڑ اوپر اوپر نیچے کوئی کچھ نہیں, مطلب اتنا ہوکا علم کہ ہمیں لگ رہا تھا کہ یار کوئی موبائل چوری آ جائے تو ذرا تسلی ہو جائے کہ انسان آ گیا چلے بھائی آ جائے یہ لے موبائل, لیکن ایسا کچھ ہوا ہی نہیں. لیکن ایک انٹرسٹنگ چیز اس زمانے میں میں نے ایکسپلور کی, وہ نیکسٹ ڈے میں نے سیف الملوک پہ کی تھی. جب آپ جھیل سیف الملوک پہ جاتے ہیں تو ایک بہت بڑی خوبصورت لیک آپ کو نظر آتی ہے, جس جگہ جو مین جگہ ہے جہاں پہ آپ انٹر ہوتے ہیں, اور پھر آپ کو سامنے پہاڑی پہاڑ دونوں نظر آ رہے ہیں, اور پھر سیف الملوک نظر آ رہی ہے. سیف الملوک کے آپ آگے دیکھیں تو آپ کو ایک جنگل نظر آئے گا جو اوپر کی طرف جا رہا ہے. کبھی آپ ادھر جائیں اگر آپ کو موقع ملے, وہاں پہ نہ گاڑی جا سکتی ہے نہ کچھ جا سکتا ہے, ٹرک جا سکتا ہے کچھ بھی نہیں جا سکتا, 4x4 بھی نہیں جا سکتی کیونکہ اتنی پتھریلی جگہ ہے وہ, وہاں صرف گھوڑے یا پیدل جا سکتے ہیں. تو کبھی آپ کو موقع ملے تو آپ جائیے گا, آپ کو ایک دنیا کا ایک عجیب و غریب چیزیں دیکھنے کو ملیں گی. کیا وہ میں آپ کے پاس چھوڑ رہا ہوں, ہر چیز بتانے والی نہیں ہوتی. چلیں جہاں بڑھتے اپنے نیکسٹ ای میل کی طرف جو کہ ہمیں بھیجی ہے نبیل نے. وہ کہتے ہیں سلام منہاج, I've been listening to your show since quite a while now. Wanted to share my experience. I live in Australia, Melbourne. I used to live in a house where strange things used to happen. A lot of times spectacles went missing, college bag disappearing from room into the backyard overnight. Regular music system malfunctioning. Keeping in mind it was 1 kilometer from a cemetery. I used to work late night shifts. Once a new guy came to my workplace after training him. That night he said he'll wait an hour at the place because someone was going to pick him up. I offered him to come to my place and call him there. As soon as I pulled over in front of my house, he got scared and asked me if I lived there. I replied, yes, I do. He refused to come inside after I insisted. I asked him why wouldn't he come inside.
Then he told me that he used to live in the same apartment, and one night returning from work he saw a prominent black shadow floating mid-air and flying across the backyard. He left the house the next day without taking the deposit or anything. Then all the strange things that used to happen started making sense. Eventually I moved out as well. I'm still in the same neighborhood, but whenever I drive by there, there is always someone new dwelling, as if someone's looking at you. जनाब, हमारे प्रोग्राम को ख़त्म होने में 5-6 मिनट बाकी हैं। पूरी कोशिश करेंगे कि आप लोगों के एक कॉल रिसीव कर लें, और इसके अलावा अगर आप लोग अपने SMS भेजना चाहते हैं 6278 पे KHI टाइप कीजिए, स्पेस दीजिए, अपना नाम लिखिए और भेज दें अपना SMS 6278 पे। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट एंड आई बिलीव लास्ट कॉलर की तरफ, क्योंकि उसके बाद हमारा टाइम खत्म हो जाएगा। देखते हैं लाइन पे कौन है मौजूद। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, कौन है हमारे लाइन पे मौजूद? मैं सोनिया से बात कर रही हूँ सर। जी सोनिया, कैसी हैं आप? I'm fine, sir. मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप सुनाइए। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वाह, अच्छा ये बताइए, आपको खुश रखिए। शो इज वेरी नाइस सर, आई एम वेरी इम्प्रेस्ड सर। आपको पता है मेरी शो बहुत शौक से सुनती हूँ। पहले जिस तरह की हॉरर वॉइस आपकी शोज में होती थी, बहुत मतलब एक अच्छा सा लगता था, लगता था कि शो की जान है वो। बट अब वो नहीं होता, वो म्यूजिक चेंज हो गया है। बट और ये जो आपने मौलवी साहब का वाक्य सुनाया था, तो मैं इसमें यही कहूंगी कि बाकी बुरे बुरे काम का अंजाम बुरा ही होता है, क्योंकि वो इतना गलत काम करते थे, इसलिए उनके साथ जो भी हुआ इसके लिए मैं बिल्कुल भी डिसहार्ट नहीं हूँ। नहीं, ऐसी खुशी है कि अल्लाह ताला ने उन्हें सजा दी है। नहीं, आप ये क्या गलत बात कर रही हैं सोनिया, आप किसी की आप नहीं, मैं नहीं सर, क्योंकि गलत का आपको तो पता ही नहीं है। आपको क्या पता उन्होंने? नहीं, आपको क्या पता, आपको थोड़ी पता, आपने अपनी आंखों से तो देखा ही नहीं। आप क्यों एक ईमेल के ऊपर जज कर रही हैं किसी को? नहीं सर, जैसे कालाइल आपने बताया ना कि उन्होंने कालाइल किया था, तो सर मेरे ख्याल से तो कालाइल बहुत बुरी चीज होती है, जहाँ तक मैंने सुना है। जो भी होती है, ये आपने अच्छी बात नहीं की कि अच्छा हुआ उनके साथ ऐसा हुआ। ये किसी की मौत के ऊपर आप ये नहीं कह सकते। नहीं सर, मौत के ऊपर नहीं किया मैंने, बिल्कुल भी नहीं किया। अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। लेकिन सर मैं ये बात कह रही हूँ कि उन्होंने जिस तरह से कालेम का किया, तो सर अल्लाह पाक ने बस उनको उस बारे में जो भी उनको सलाह दिया, सर मैंने उस वे में कही ये बात। अच्छा ये बताइए कि आपके साथ कभी कोई वाक्य पेश आया? हाँ सर, मैं यहाँ पे स्टडी करती थी नुमाइश, पुरानी नुमाइश पे। तो यहाँ पर एक स्कूल था, एडाली स्कूल फॉर द ब्लाइंड। यहाँ पर मैं हॉस्टल में रहती थी। सही। तो जब हमारा नया नया हॉस्टल तामीर हुआ था, तो शुरू शुरू में यहाँ पर बहुत अजीब गरीब आवाजें आती थी। रात रात को उठ के बैठ जाती थी, बहुत डर भी लगता था। तो उसके बाद ये किया कि लड़कियां परेशान हो गई थी बहुत ज्यादा हॉस्टल गर्ल्स। तो फिर उन्होंने मतलब ये किया कि हमारे जो उस्ताद मोहतरम थे, उन्होंने कुरान शरीफ पढ़ा था वहाँ पर हॉस्टल में, फुल लाउडली उन्होंने कुरान शरीफ पढ़ा था, और पूरा कुरान शरीफ पढ़ा था। तो उसके बाद से वो चीजें खत्म हो गई थी। तो सर बताने का ये मकसद है कि कुरान में बहुत ताकत होती है, क्योंकि वो एक नई जगह थी, तो इस तरह की आवाजें आती थी। और ये किधर था एग्जैक्टली, कौन सी जगह पे आप पढ़ रही थी, क्या नाम था इस जगह का? सर ये पुरानी नुमाइश पर है, स्कूल है, अभी भी है, अगारी स्कूल। और ये अच्छा किधर है, ये कि क्या नाम है? सर ये पुरानी नुमाइश पर जहाँ पे कायदे आज़म का मज़ार भी है। नहीं, बिल्कुल मुझे पता है, नाम क्या है इस जगह का, मैं नाम पूछ रहा हूँ। सर
डायरी स्कूल है, पुरानी नुमाइश पर डायरी स्कूल है। अच्छा सही है, और ये स्पेशल लोगों का स्कूल है राइट? यस सर स्पेशल। ओ ये भी तो बिल्कुल मेन रोड पे, मैं आया हूँ इधर स्कूल में। अच्छा मैं तभी जरा वो पूछ रहा था। अच्छा तो उधर ये कितने पुरानी बात है सर जी? मैं आपको बताता हूँ कि ये तकरीबन 2001 बात हो गया थी आई थिंक सो। यस तो आपने भी कुछ ऐसी चीजें एक्सपीरियंस की थी? नहीं सर मेरे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ, लेकिन लड़कियां बताती हैं कि उनके साथ होता था। कभी कहती थी कि कोई आवाज होती थी, कभी पायल की, कभी किस चीज की। मुझे इसमें बहुत डरपोक हूँ, बहुत डरती हूँ मैं इन चीजों से। लेकिन ये कि कभी हुआ नहीं मेरे साथ ऐसा कुछ। चले बहुत बहुत शुक्रिया आपका सोनी, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। चलें जनाब अब हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया उन तमाम लोगों का जिन्होंने हमें कॉल की, जिन्होंने अपने साथ हुए वाक़यात हमसे शेयर किए। इंशाल्लाह ताला जिंदगी रही तो अगले जुम्मे को दोबारा मुलाकात होगी रात 12 से 1:30 बजे के बीच में। जाते जाते आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग पूरा हमारा शो सुनना चाहते हैं तो आप मेरा यूट्यूब चैनल जरूर ज्वाइन कीजिए, सपोर्ट अस। छोटे से लोग हैं हम लोग, एक बंदा भी चैनल पे आता है तो इतना बड़ा दिल हो जाता है कि वाह देखो कोई है सुनने वाला। तो अगर हो सके तो हमें फॉलो कीजिए, वहां पे फायदा हमें भी और आपको भी है। तो youtube.com/minhajaliaskari MINHAJALIASKARI ये YouTube चैनल है हमारा, उसमें आप लोग को हमारी पुरानी सारी वीडियोस भी सुनने को मिलेंगी और नए एपिसोड भी फौरन फौरन अपलोड हो जाएंगे। और उन लोगों से मैं स्पेशली मुखातिब हूं जो शायद इन चीजों का मजाक उड़ाते हैं। जवानी में हर कोई मजाक जरूर उड़ाता है उस चीज के बारे में जिसके बारे में जब आपको इल्म ना हो। जब इंसान को किसी चीज का इल्म नहीं होता तो बजाय ये मानने के कि भाई हमें इसके बारे में कुछ मालूम नहीं है, वो ये रवैया अख्तियार करता है कि वो उसका मजाक उड़ाता है। और हिस्ट्री गवाह है कि चंद ऐसे ऐसे वाकयात पेश आए हैं कि जिस जिसने इस मखलूक का उन मजाक उड़ाया उनके साथ वो वाकयात पेश आए कि इंसान अगर सुने तो डर जाए। कहते हैं कि इस मखलूक की आबादी 7 गुना ज्यादा है इंसानों से। अभी जिस जगह मैं मौजूद हूं वहां पे 4-5 लोग मौजूद हैं तो मल्टीप्लाई बाय 7 कर दें तो 28-30। और जिस जगह अभी आप मौजूद हैं हो सकता है कि आप अपने कमरे में अकेले हों। तो अंदाजा लगा लीजिए कि अगर आप अकेले हैं तो ये मखलूक आपके इर्द गिर्द कितनी होगी। अपना ख्याल रखिएगा। خدا حافظ।
dynamic radio station. So just listen. Fast FM 103.